परवेज़ इलाही एतमाद का वोट लेने में कामयाब। असम्बली में 186 अरकान की हिमायत हासिल कर ली। निसफ शब को पंजाब असम्बली की कार्रवाई, ऑपोजिशन का शदीद एहतजाज, एजेंडे की कॉपियाँ फाड़ कर हवा में उड़ा दी। ऐवान मछली बाजार बन गया। पंजाब असम्बली का इजलास 23 जनवरी दोपहर 2 बजे तक मुलतवी। आज नून लीग को सही तौर पर सरप्राइज मिला है। ये बारात लेकर आए थे, इनकी डोली और झोली खाली हो गई। एतमाद का वोट लेने के बाद वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की जानिब से इत्तेहादियों से इज़हार तशक्कुर। पंजाब असम्बली में तकरीर करते हुए कहा कि नून लीग के लीडर कहते हैं कि हम मांग कर ले आए हैं। नून लीग को पता चल गया है कि ये बिकाऊ माल नहीं। नून लीग ने एतमाद के वोट की कार्रवाई मुस्तरद कर दी, अदालत जाने का इशारा दे दिया। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि इजलास गैर आईनी है, तस्लीम नहीं करते। इलेक्शन के तकाजे पूरे नहीं किए, हेरा फेरी के जरिए किया गया गैर आईनी गैर कानूनी इकदाम किया गया। लीगी रहनुमा अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि पोलिंग एजेंट मुकर्रर ना किया जाना बदनीयती है, कानूनी कार्रवाई का हक महफूज रखते हैं। मलिक अहमद खान ने कार्रवाई को पंजाब असम्बली की तारीख का बदतरीन वाक़या करार दिया। कहा स्पीकर ने उनके नुक्ता एतराज़ को मुस्तरद किया। पंजाब असम्बली रूल्स को बुलडोज किया जाना कबूल नहीं। अदालत जाने का शौक है तो जाएं, नून लीग की तसल्ली करा देंगे। शाह महमूद कुरैशी का परवेज़ इलाही को एतमाद का वोट मिलने पर रद्द-ए-अमल। कहा कराची से आए लोगों ने इस्लामाबाद का माहौल लाहौर में पैदा करने की कोशिश की। अगर कोई कानूनी रुकावट ना हुई तो पंजाब और केपी असम्बली तोड़ दी जाएगी। फवाद चौधरी बोले जरदारी जैसी बीमारी और आना सना को इस्लामाबाद भागना पड़ा। आज लाहौर में बड़े दिन बाद धुंध छटी बारिश हुई। असद उमर बोले अल्हम्दुलिल्लाह 186 पाकिस्तान जिंदाबाद। डॉक्टर यास्मीन राशिद बोली नून लीग अपनी हार देकर असम्बली इजलास से भाग गई। हमाद अजहर ने कहा है कि पंजाब से नून लीग की सियासत का जनाजा बड़ी धूम से निकला है। वज़ीर आला के पास 24 घंटे 186 अरकान की सपोर्ट होनी चाहिए। लाहौर हाई कोर्ट में वज़ीर आला पंजाब को हटाने से मुतालिक केस में अदालत के रिमार्क्स। गवर्नर पंजाब के हुक्मनामे पर हुक्म इम्तना में 1 रोज़ की तौसी। केस की समाअत आज फिर होगी। कराची में तेज़ ठंडी हवाओं के झक्कड़। 2 रोज़ की छुट्टियों के बाद सर्दी फिर से लौट आई। सुबह सवेरे दफातर और स्कूल जाने वालों ने स्वेटर्स के साथ जैकेट्स भी पहन ली। गर्द के बाद सद निगाह 1 किलोमीटर रह गई। हवा में नमी का तनासुब 25%। बल्दियाती इलेक्शन पर हुक्म इम्तना जारी करना है या नहीं, सिंध हाई कोर्ट आज फैसला सुनाएगी। तकसीम दर तकसीम के बाद मुत्तहदा फिर से एक होने का इम्कान। मुस्तफ़ा कमाल और फारूक सत्तार आज बहादुराबाद जाएंगे। खालिद मकबूल के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। मुस्तफ़ा कमाल और फारूक सत्तार MQM पाकिस्तान में शमूलियत का ऐलान करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज 2 रोज़ा दौरे पर मुत्तहदा अरब अमारात जाएंगे। वज़ीर आज़म अमाराती रहनुमाओं, ताजिरों और सरमायाकारों से भी मुलाकात करेंगे। 2 तरफ़ा मुआशी और इक़्तिसादी ताल्लुकात के फ़रोग़ पर बात होगी। और पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान सीरीज़ का तीसरा वनडे कल कराची में खेला जाएगा। गुज़श्ता रोज़ दूसरे 1 रोज़ा मैच में न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 79 रन से शिकस्त दे दी थी।